नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आई होप आप अच्छे होंगे। तो अच्छे होंगे तो आज बात करने वाले टीवीएस मोपेड के बारे में बात करने वाले हैं। फिलहाल तो टीवीएस ने अपना एक एडिशनल लॉन्च कर दिया है मोपेड का, तो उसका नाम है एक्सेल 100 विनर एडिशन लॉन्च हुआ है हमारे इंडिया में। तो आपको इसको पहचानते होंगे, मोपेड को बहुत ही पॉपुलर है हमारे इंडिया में, ये हैवी ड्यूटी के नाम से भी हमें इसे पहचानते होंगे। तो इसी के बारे में बात करने वाले, उसके डिज़ाइन और फीचर के बारे में बात करने वाले, क्या कुछ हमें इसमें प्लस पॉइंट देखने में मिलने वाले, क्या कुछ और ज़्यादा हमें मिलने वाला है हैवी ड्यूटी से इसमें विनर एडिशन में। तो इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो हमारे साथ एंड तक जुड़े रहिए। तो सबसे पहले बात करता हूँ डिज़ाइन के बारे में। तो डिज़ाइन की बात करें तो सबसे पहले फ्रंट की बात करता हूँ। तो फ्रंट में आपको राउंड शेप में हेडलैम्प देखने को मिल जाएंगे। अगर हेडलैम्प के नीचे ही बिल्कुल नज़र डालेंगे तो आपको इसमें डीआरएस भी देखने को मिल जाएंगे, और डीआरएस के साइड में ही आपको इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल फ्रंट में आपको वैसा ही फ्रंट देखने को मिलने वाला है। तो बात कर लेता हूँ थोड़ी सी बैक साइड के बारे में। तो बैक साइड में आपको टेल लैम्प देखने को मिल जाएगा और रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाएंगे, और आपको इसमें इंडिकेटर भी होंगे पीछे की तरफ। जो कि पीछे वाला होगा वो भी नॉर्मल सा सिंपल सा होगा। तो ये आपको ब्लू कलर में देखने को मिल जाएगी, जो कि मेरे को काफ़ी पर्सनली अच्छा लग रहा है ब्लू कलर। और आपको इसमें ब्राउन कलर में इसकी सीट भी देखने को मिल जाएगी। तो अगर आप चाहे तो इसकी सीट कवर लगा के कलर भी अलग करवा सकते हैं, लेकिन फिलहाल आपको कंपनी ये ब्राउन कलर में सीट भी दे रही है, जो कि पर्सनली मेरे को काफ़ी अच्छी लग रही है। और आप इसमें टू सीटर की तरह आप यूज़ कर पाएंगे। एक 1 सीटर भी करना चाहे तो 1 सीटर भी कर सकते हैं। जो आपकी पिछली सीट है वो आप निकाल के इसकी सिंपल ट्रे भी बना सकते हैं, जो रैक बना सकते हैं। जो कि आपको पता ही है ज़्यादातर ये माल सामान ले जाने में उपयोग होती है। तो आपकी इसमें अगर पीछे की ओर आपको ज़्यादा सामान रखना है तो आप पीछे की सीट निकाल के आप उधर सामान रख सकते हैं। तो कंपनी ने ये भी एक अच्छा सोचा है। अगर आपको कहीं पे 2 आदमी को लेके जाना है तो आप सीट लगवा सकते हैं, और अगर आपको सामान ले जाना है तो सीट निकाल के सिर्फ सामान भी ले जा सकते हैं। तो ये भी एक अच्छी बात है। तो प्लस पॉइंट ये भी आपके लिए निकल के आया है। दूसरी बात करूँ मैं, आपको इसमें जो एड ऑन होगा वो आपको इसमें क्रोम फिनिशिंग देखने को मिलेगी, लेकिन जहाँ जगह जगह पे आपको इसमें क्रोम देखने को मिलेगी। जो कि मिरर होगा वो भी आपको क्रोम में देखने को मिलेगा। साइलेंसर ऊपर भी आपको इसमें क्रोम मफलर देखने को मिल जाएगा। दूसरे आपके फ्यूल टैंक के नीचे फुट रेस्ट पर क्रोम प्लेट दिया गया है, जो कि आप हमारे फोटो में भी देख सकते हैं, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हालांकि जो आपको फुट रेस्ट है वो काफ़ी ऊंचे मेरे को लग रहे हैं, जो कि ये शायद बच्चों को रखने के काम आ सकते हैं, पता नहीं किस जगह काम आएंगे। जो फुट रेस्ट मेरे को ऊपर लग रहे हैं, दूसरे फुट रेस्ट आपको नीचे भी देखने को मिलेंगे, टेंशन मत लीजिए, वो जो आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलेंगे। तो आपको 3 जगह पे जो है क्रोम लगा हुआ देखेगा, मतलब क्रोम गार्निशिंग देखने को मिलेगी। आप इसे ये भी बोल सकते हैं, एक मिरर पे होगा, दूसरा फुट रेस्ट पे होगा, और तीसरा आपको साइलेंसर पे भी देखने को मिलेगा। जो कि हमारी हैवी ड्यूटी आती थी उसमें ये देखने को नहीं मिलता था, जिसमें आपको ये देखने को मिलने वाला है। तो ये एक अच्छी बात है। दूसरी बात करूँ तो आप जहाँ पे आपका फ्यूल टैंक लगा है वहाँ पे भी आप बीच में सामान रखने की जगह, तो आपको पता ये मिलती है, वहीं पे आपको सामान रखने की भी जगह मिल जाएगी। जो बहुत से लोग होते हैं वो सामान रख के इधर ले भी जाते हैं, मैंने भी बहुत बार देखा है लोगों को, आपने भी शायद देखा होगा। तो ऐसा कुछ दूसरा आपको इसमें चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको स्पीडोमीटर की बात करें तो स्पीडोमीटर राउंड शेप में देखने को मिल जाएगा। एक साइड आपको स्पीडोमीटर होगा, दूसरी साइड आपको इसमें की डालने का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि की लगाने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आप हमारे फोटो में भी देख सकते हैं। दूसरा आपको दोनों हैंड पे इसके स्विच भी देखने को मिल जाएंगे। स्विच की बात करूं तो आपको इसमें एक स्विच देखने में मिलने वाला है, जो कि किल स्विच देखने में मिलने वाला है, जो कि इसमें दूसरी हमारी जो मोपेड आती थी पहले उसमें देखने को नहीं मिलता था। इसमें आपको किल स्विच देखने को मिलने वाला है, ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, जो कि आपको इसमें एक फीचर देखने को मिलने वाला है। दूसरा एक आपको एक नया फीचर देखने को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी मेरे को भी ये पर्सनली अच्छा फीचर लग रहा है, जो कि मैं आपको सुनाऊंगा तो आपको भी अच्छा फीचर ये लगेगा। जो कि ये आपको मोबाइल चार्जिंग का फीचर भी देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको USB का इसमें ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जो कि ये सोच समझ कर ही बनाया है, जो कि आपको पता ही है, जो हम हैं ना लंबी रनिंग में जाते हैं, हमारे फेरी के करते रहते हैं, जो कि सामान ले जाने के लिए ये उपयोग ज़्यादा होता है। इसलिए कंपनी ने भी सोचा है जो व्यक्ति इसे चलाता है उसके मोबाइल में चार्जिंग कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाती होगी, तो इसलिए आपको चार्जिंग का ऑप्शन भी इसमें देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी मेरे को भी पर्सनली ये अच्छा लगा ऑप्शन। आपको पता ही है जो महंगी महंगी बाइक लेते हैं, 2 व्हीलर महंगी महंगी आती है, उसमें भी हमें ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है, तो आपको इसमें ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इसके लिए
है तो थम्स अप बनता ही है दोस्तों। तो हमारे वीडियो को भी लाइक कर दीजिए आपको अगर अच्छा लगा हो तो ये ऑप्शन। और इसके बारे में हमें कुछ भी कमेंट करना है तो कमेंट भी कर सकते हैं। तो आपको एक हैंड पे आपको इसका किल स्विच देखने को मिल जाएगा, दूसरे हैंड पे आपको इसमें आपके जो है कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे। हेडलैम्प के कंट्रोल हो गए, इंडिकेटर के कंट्रोल हो गए, और आपको इसमें हॉर्न के कंट्रोल भी देखने को मिल जाएंगे। हालांकि हॉर्न का कंट्रोल नहीं होते, हॉर्न के सिर्फ आपको स्विच देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपको समझ ही गए ना मैं क्या कहना चाहता हूँ, आप समझ ही गएंगे। ओवरऑल देखें तो आपको ये इतनी सी डिफरेंस देखने को मिलेंगे। फीचर में आपको बताऊं तो 2 एड ऑन फीचर होके आए हैं, जो कि एक किल स्विच वाला फीचर देखने को मिलेगा और प्लस आपके चार्जिंग का फीचर देखने को मिलेगा। और डिज़ाइन की तो ऑलरेडी मैंने बात कर दी है, डिज़ाइन में क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। तो ओवरऑल देखें तो काफ़ी अच्छी और काफ़ी शानदार बनाई है ये मोपेड। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं इंजन के बारे में। आपको इसमें कौन सा इंजन देखने को मिलेगा, इसमें आपको 99.7 सीसी का एयर कूलर इंजन देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको 7.35 bhp की पावर और 6.5 न्यूटन का टॉर्क जनरेट करेगा। तो आपको ये इंजन देखने को मिलेगा। इंजन ओवरऑल देखें तो 100 सीसी का ही बोल सकते हैं, लेकिन मैंने आपको एग्जैक्ट सीसी इसके बता दिए कितने होंगे सीसी आपको, तो ये आपको इंजन देखने को मिल जाएंगे। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं अंत में प्राइस के बारे में। तो प्राइस इसकी स्टार्ट होगी 40,000 से, इसकी प्राइस स्टार्ट होगी। ये आपको 49,500 तक ये जाएगी प्राइस इसकी टॉप एंड वेरिएंट की, जो कि एक शोरूम दिल्ली प्राइस है। ओवरऑल प्राइस बात करें तो 40 से 50,000 जो प्राइस होगी, जो बेस वेरिएंट होगा इसकी 40,000 होगी, अप वेरिएंट होगा इसकी 50,000 बोल सकते हैं ये प्राइस होगी, जो कि एक शोरूम प्राइस आपको देखने को मिलेगी। हमारे पहले जो हैवी ड्यूटी आता था वेरिएंट जो आता था, उससे हमें ये 1600 रुपये इसमें हमें ज़्यादा देने पड़ेंगे। तो 1600 रुपये ये महंगी आपको मिलने वाली है। तो आपको पता ही होगा इस मोपेड के बारे में, देश में सबसे ज़्यादा बेचे जाने वाली मोपेड है, देश में सबसे ज़्यादा इसे लोग पसंद करते हैं। तो इसको भी ज़्यादा पसंद करने ही वाले हैं, ये तो मैं श्योर हूँ। तो आप भी ये वीडियो देख रहे होंगे तो आप भी इसे पसंद करते होंगे, तो लेने की भी सोच रहे होंगे, तो लेना चाहते हैं तो ले भी सकते हैं। तो इस वीडियो को और ज़्यादा लंबा नहीं करते, इसके रिलेटेड या अन्य कोई भी सवाल जवाब हो आपके मन में तो नीचे कमेंट कर देना, उसके मैं आंसर दे दूंगा। और हाँ, हमारा ये छोटा सा वीडियो किसी भी रीजन से अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ताकि आपको आगे ऐसी इंटरेस्टिंग और जबरदस्त वीडियो देखने को मिलती रहे। आप जहाँ भी रहे हो सुखी रहे।